दोस्तों ये कुत्ता अपने मालिक की ऐसी हालत देखकर घबरा जाता है और किसी तरह अपने आप को छुड़वाकर ये अपने मालिक के पास चला जाता है। लेकिन इसके मालिक की तबीयत इतनी ज्यादा खराब थी कि उसे एम्बुलेंस में ले जाना पड़ा। अब कैसे भी करके ये कुत्ता उस एम्बुलेंस के पीछे पीछे बहुत तेजी से भागता रहता है और कुत्ते का ये प्यार देखकर डॉक्टर भी उसे एम्बुलेंस में चढ़ा देते हैं। फिर जब उस आदमी को हॉस्पिटल में ले जाया जा रहा होता है उस वक्त भी वो कुत्ता अपने मालिक के साथ ही रहता है। यही नहीं, घायल मालिक भी चोट लगने के बावजूद भी अपने लाडले कुत्ते को देखने लगता है। उसके बाद वो कुत्ता तब तक अपने मालिक के साथ रहा जब तक वो पूरी तरह ठीक नहीं हुए। दोस्तों यही होता है जानवरों और इंसानों के बीच का प्रेम।